खांसी, नज़ला, बलगम, कफ़ का होना या अक्सर लोगों में पोस्ट नेज़ल ड्रिपिंग बहुत ज़्यादा हो रही होती है, इसके लिए शहद एक बेहतरीन दवा है। शहद 1 चाय का चमचा लेंगे और इसमें अदरक को मैंने छोटे छोटे टुकड़े किए हुए हैं और इसको स्क्वीज़ करके सिर्फ 2 से 3 कतरे इसमें ऐड होंगे और ये सिर्फ़ 1 दफ़ा दिन में अगर दे दिया जाए, हल्का सा नीम गर्म पानी इसके बाद दे दिया जाए, तो ना सिर्फ ये कि ये आपकी खांसी, नज़ला, बलगमी तबीयत, पोस्ट नेज़ल ड्रिपिंग जिसको हम उर्दू ज़बान में कीड़ा गिरना कहते हैं या बलगम का आना हलक में गिरना कहते हैं, ये वाली कैफियत से फ़ौरी निजात का बायस बनेगी।